বেলডাঙ্গা থানার মহেশপুর তাতলাপাড়া এলাকার পরিযায়ী শ্রমিকের বাড়িতে পৌঁছালেন সাংসদ ইউসুফ পাঠান রবিবার সকালে বেলডাঙ্গা বিধায়ক ও দলীয় নেতৃত্বকে সঙ্গে নিয়ে তিনি পরিযায়ী পরিবারের সঙ্গে দেখা করেন পরিবারের সদস্যদের সঙ্গে কথা বলে তাদের পাশে থাকার আশ্বাস দেন ইউসুফ পাঠান তিনি বলেন পরিযায়ী শ্রমিকদের সুরক্ষা নিয়ে আগেও সংশ্লিষ্ট মহলে চিঠি দিয়েছিলেন তিনি এই ঘটনা অত্যন্ত দুঃখজনক বলেই মন্তব্য করেন সাংসদ মৃত পরিযায়ী শ্রমিকের পরিবারের পাশে থাকার বার্তা নিয়ে ইউসুফ পাঠান জানান পরিবারের শিশুদের পড়াশোনার সম্পূর্ণ দায়িত্ব নেওয়া হবে দুঃখের মুহূর্তে পাশে দাঁড়িয়ে মানবিকতার বার্তা সাংসদে और दीदी भी आप लोगों के साथ है मैं भी आप लोगों के साथ खड़ा हूँ यहाँ पर काफी पेनफुल है और ये बार बार इसके लिए अभिषेक बनर्जी ने भी बात किया है और मैंने भी इससे पहले लेटर लिखा था कि बैरामपुर और जितने भी माइग्रेंट वर्कर्स है उनके साथ जब वो बाहर काम करने जाते हैं तो उनके साथ गलत व्यवहार होता है तो वो ना हो क्योंकि ये हमारे देश के नागरिक है और अपना पेट और अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए बाहर जाते हैं स्टेट के और वहाँ पर जाके वो दूसरे स्टेट के लिए भी ग्रोथ का काम करते उनके डेवलपमेंट का काम करते ये हमारे देश के नागरिक है इनके साथ ये गलत व्यवहार नहीं होना चाहिए जी अभी सिचुएशन क्या है सिचुएशन क्या है सब कुछ ठीक है यहाँ पे और ममता बनर्जी और अभिषेक बैनर्जी ने फैमिली के एक इंसान को जॉब देने के लिए भी कहा है उनका जो बच्ची है उसकी पढ़ाई के लिए भी ध्यान दिया जाएगा उसके लिए उसको अच्छे से अच्छा एजुकेशन मिले इसके पीछे ध्यान दिया जाएगा